जब भी आपको किसी भी तरह का बुखार हो, चाहे वो टाइफाइड हो, जॉन्डिस हो, डेंगू हो, जुकाम हो, छींके हो, तो आपने सिर्फ एक काम करना है कि अपने पैरों को घुटनों से नीचे तक 2 घंटे के लिए गरम गरम पानी में भिगोकर रखना है और ऊपर से 1 गिलास गरम गरम पानी पीना है। और पूरे दिन में मौसम्मी का, अनार का, सेब का, जो भी सीजन का फल सब्जियां आ रहे हैं उसका जूस लेना है और नारियल पानी पीना है। तो आप देखेंगे 24 से 48 घंटे में आपको बहुत अच्छा फर्क आ जाएगा बिना किसी दवाई के।